आगे चले, गले और छाती से जुड़ी हुई कुछ बीमारियां हैं जैसे खांसी। खांसी का एक इलाज तो मैंने बताया, हल्दी गले में डालोगे खांसी तुरंत बंद हो जाएगी, कितनी भी जोर की खांसी। दूसरी दवा है अदरक। अदरक तो समझते हैं, क्या कहते हैं छत्तीसगढ़ में अदरक ही कहते हैं। ये जो अदरक है ना, इसका छोटा सा टुकड़ा मुंह में रख लो और टॉफी की तरह चूसो, खांसी तुरंत बंद हो जाए। और जब किसी का खांसते खांसते चेहरा लाल पड़ता हो तो अदरक का रस ले लो और उसमें थोड़ा पान का रस मिलाना। पान तो समझते हैं जो हम खाते हैं, पान का रस अदरक का रस दोनों मिलाना 1-1 चम्मच, और उसमें मिलाना थोड़ा सा या तो गुड़ नहीं तो शहद, और इसको गर्म कर लेना थोड़ा, फिर पी लेना। तो जिनको खांसते खांसते चेहरा लाल पड़ता है उनकी खांसी 1 मिनट में ही बंद हो जाए। और एक अच्छी दवा है अनार है ना, अनार, इसका रस पियो गरम कर, अनार का रस गरम करके पियो, खांसी तुरंत ठीक होती है। काली मिर्च है, गोल मिर्च, इसको मुंह में रख के चबा लो, पीछे से गर्म पानी पी लो, खांसी बंद हो जाएगी। काली मिर्च को चूसो तो भी खांसी बंद हो जाएगी। बहुत दवाएं हैं खांसी। दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें, और हाँ, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करना ना भूलें।